हेलो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि हमारे पास 12 प्रो मैक्स आया है जिसका बैक ग्लास ब्रोकन है, बिल्कुल शैटर्ड है। द फ्रंट इज वर्किंग कंप्लीटली फाइन, टच प्रॉपर चल रहा है, बट अनफॉर्चुनेटली जो बैक ग्लास है वो ब्रेक हो गया है। तो अब हम इसका बैक ग्लास चेंज करेंगे फोन फिक्स पे और इसका रिजल्ट दिखाएंगे आपको आफ्टर बैक ग्लास चेंज। सो दिस दिस इज द आफ्टर This is the result after back glass change at Phonephix। आप देख सकते हैं सेट बिल्कुल ब्रांड न्यू जैसा हो गया है। बैक ग्लास से कहीं से फील नहीं हो रहा कि इसका बैक ग्लास चेंज हुआ है। द रेस्ट ऑफ द कंडीशन वाज प्रीवियसली फाइन और वो बाद में भी फाइन ही है, बट हमने इसका बैक